स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हकीम वसीम में। दोस्तों फिर से हाजिर हैं एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में। तो चलिए जानते हैं क्या है आज का प्रोडक्ट। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। तो आज का प्रोडक्ट हमारा खांसी को लेकर है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी रहती है, बहुत ज़्यादा कफ आता है, खांसी में सूखी खांसी रहती है, खांसी कैसी भी हो हर सिचुएशन में ये यूज़ किया जा सकता है। ये बहुत ही अच्छा सिरप है, इसको यूज़ करें। तो बात करते हैं इसके पैकिंग की और इसके प्राइस की। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके नाम की। इसका नाम है कफोरेक्स और ये बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं आता, तकरीबन 120 रुपीज़ का आता है। 120 रुपये इसकी MRP है। ये आसानी से आपको मिल जाएगा और रेक्स कंपनी का आता है ये। तो दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया ये खांसी में यूज़ होता है। कैसी भी खांसी हो, किसी भी तरीके की खांसी हो, ज़रूर फ़ायदा होगा। इसको यूज़ करें। अब बात करते हैं इसको कौन यूज़ कर सकते हैं। तो इसको बच्चों से लेकर बड़ों तक कोई भी इसको आराम से यूज़ कर सकता है। बस इसका थोड़ा सा बच्चों को यूज़ करने का तरीका अलग है और बड़ों का अलग है। तो आइए जानते हैं यूज़ कैसे किया जाए। तो दोस्तों जैसा कि हमने बताया आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो, सूखी खांसी, बलगम वाली, किसी भी तरीके की खांसी हो, अगर आपकी खांसी नहीं जा रही हो तो इसको यूज़ करें। अब इसको यूज़ कैसे करना है, आपने आधा कप पानी लेना है। पानी थोड़ा गुनगुना होना चाहिए। उसमें एक ढक्कन ये सिरप को डालना है। उसके बाद एक चुटकी थोड़ा नमक लेना है, वो नमक भी उसमें डाल लें। उन सबको मिक्स करना है। मिक्स करके रात को सोने के टाइम उसको पी के सो जाना है। बस आपने इतना करना है और सुबह जब उठें तो खाली पेट भी इसको ऐसे ही करें। ये 2 टाइम आपको लेना है, जल्दी फ़ायदा हो जाएगा। और बच्चों को खांसी हो तो सेम ऐसा ही बच्चों को करना है, लेकिन उसमें बच्चों के लिए आधा ढक्कन सिरप का आधा ढक्कन लेना है। क्वांटिटी इसको कम करनी है। 3 साल से लेके 3 साल के ऊपर के बच्चों को किसी को भी यूज़ करो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।